कहीं पर चुप रहती हूँ तो कहीं बोल जाती हूँ। जहाँ मेरी शरारतों से किसी को तकलीफ़ हो वहाँ अक्सर खामोश रहती हूँ। जिसको अपना समझती हूँ वहाँ मनमानियाँ करती हूँ। हाँ, गुस्से की थोड़ी तेज हूँ, चंचल हूँ, शरारती हूँ, पर उसके सामने जिसे अपना समझती हूँ। हर किसी को समझ नहीं आती हूँ मैं, क्योंकि बाहर से रूड और एटीट्यूड वाली लगती हूँ, पर यकीन मानो अंदर से उतनी ही नर्म दिल की हूँ। कभी कभी गुस्से में लोगों को हर्ट भी कर जाती हूँ। जब गुस्सा शांत होता है तो खुद बहुत पछताती हूँ। मैं किसी को हर्ट नहीं करना चाहती हूँ, पर गुस्से में अक्सर ये नादानियाँ कर जाती हूँ।